यही है ना। एक बार इस पे आगे लिखिए, इधर माथा कर दीजिए। ठीक है, नहीं दोनों हाथ पीछे कर लीजिए। गर्दन नहीं कर लीजिए। थोड़ा गहरी सांस लीजिए, छोड़िए। फिर से एक बार, फिर से छोड़िए। once more। आइए करो ठीक है। शरीर एकदम ठंडा छोड़ दीजिए, लूज रखिए। थोड़ा मेरी तरफ आइए, आके आ जाइए। रिलैक्स रहिए। हाँ, अभी जरा एक बार सीधा हो जाइए, यहाँ आके खड़े होइए। यहाँ फंसाइए, आपस में लूज रखिए। अब यहाँ बैठिए। ये हैंड दर्द रहता है। हाँ, थोड़ा यहाँ टाइट है ऐसा। मेरे हाथ को पीछे की तरफ धक्का दीजिए, और धक्का कस के। हाँ, छोड़िए। फिर से, फिर से, फिर से। थोड़ी थोड़ी देर तक रोकना है। दाहिनी तरफ, दाहिनी तरफ। हाँ, हाँ, फिर, हाँ, ऊपर आओ, दाहिनी तरफ, इधर सामने देख।